चलिए आज बनाते हैं साउथ इंडियन स्नाक्स रेसिपी जिसको चकोडी और चगोडी भी बोलते हैं वेल्कम बैक टू स्रीडिका किचन नमस्ते ओल यह है राइस फ्लोर स्नाक्स रेसिपी है यह खाने में बहुत टेस्टी रहता है आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं और यह बेस्ट स्नाक्स रेसिपी है जो कि राइस फ्लोर से बनता है और खाने में अच्छा रखता है मै मैंने 2 कप पानी में 2 कप चावल का आठा डाल दूंगी, उसको अच्छे से mix करूंगी, मैंने भूल गई थी, पहले ही मैं जो है वाइट तिल डाल देना था, कोई बात नहीं, फिर से मैंने नेक्स्ट जो है वाइट तिल जो है मुझे याद आ गया है, और ये में बैटर में फिर से वाइट तिल को जो है मैं दाल दिया है मैंने, आप वाटर में डारेक्ट वाइट तिल को डाल सकते हैं, फिर मैं एक बॉल में इसको ट्रांस्पर कर लूँगी, जो मैं बैटर बनाई चावल का जो है, उसको हाथ से मैं मसल मसल के, हम जैसे चपाती पींडी बनाते है चापाती का आठा बनाते हैं, वैसे हम इसको हाथ से मसल के इसको हम अच्छे से बना लेंगे, घी जादा मन दालीं एक ही चमड दालीं, फिर इसको हाथ से मसल मसल के में इसको जो है करके फिर हम एक एक करके पूरा रिंग ऐसा बनाएंगे बहुत टेस्टी रहता है आप जरूर बनाना और आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट बक्ष में जरूर बताना आपको यह रेसिपी कैसा लगा आई होब यह यह मंने रिंग बना लिया आएं इसे ठोड़ा सा रिंग बनाने में ही ताइम लगता है आप इसको पहले बना की स्टूर करके लिजिए practiced में फिर बाद में ज्पीर बाद में जो है मैं फिर आप जो है medium hot में रखे एक एक करके batches में आप इसको fry कर सकते हैं वैसे मैंने एक बार में पहले थोड़ा सा बना के देखा फिर बाखी की जितने हैं पुरा दाल के medium hot में रखे medium hot आप adjust कर सकते हैं पहले थोड़े से medium hot में रखिए, फिर वाद में आप इसको बढ़ा सकते हैं, ऐसा करके adjust करके पुरी के पुरी बना लिया है मैंने, इसको आप store करके रख सकते हैं, जादा दिन store करके एक माईने तक आराम से store करके रहता हैं, और खाने में भी बहुत tasty रहता है, जितनी मसाला ह इसका भी जो है टेस्ट जो है बहुत enhance करके आता है, इसको आप धीरे से आराम से एक एक बैचिस में बनाईए, जो एक दम से पुरी के पुरी मत डालीए, थोड़ा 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 करके आप बैचिस में करके इसको डाल सकते हैं, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, तैंक,